So proceeding to the next question, question number 85. The standard gives energy change at 300 Kelvin for the reaction 2A giving B plus C is 2494.2 joule. At a given time, the composition of the reaction mixture is active mass of A half, active mass of B 2, active mass of C equals to half. The reaction proceeds in the direction. In this question, we have to find the direction of reaction. Equilibrium reaction hai, reversible reaction hai, wo kis direction mein proceed karegi, usse hum kis tarike se find out karenge. Reaction is given. 2A B plus C. This is a reversible reaction. Is reversible reaction ke liye, standard free energy change, which is delta G naught. डेल्टा जी नॉट की वैल्यू क्वेश्चन में दी गई है. नाउ डेल्टा जी नॉट एंड इक्विलिब्रियम कांस्टेंट इज रिलेटेड इज माइनस 2.303 आरटी लॉग केसी. हियर केसी इज द इक्विलिब्रियम कांस्टेंट ऑफ द रिएक्शन. Now we will substitute the values given in the question. This delta G naught is 2494.2 joule minus 2.303 R. R is universal gas constant. Value is given 8.314 joule. T is the temperature. Temperature is mentioned in the question, which is 300 log Kc. जब हम इस equation को solve करेंगे, तो इससे log Kc की value निकल आएगे. आप इसको properly solve करेंगे, इससे log Kc की value आ रही है, -0.434. And when we are going to calculate equilibrium constant Kc, so this Kc will be Nt log of -0.434. जब हम इस value का Nt log लेंगे, तो answer आएगा 0.367. तो यहाँ हमने reaction में जो इंफॉर्मेशन गिवन थी उस रिएक्शन से इक्विलिब्रियम कांस्टेंट Kc को कैलकुलेट किया. नाउ सी द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द क्वेश्चन. रिएक्शन किस डायरेक्शन में प्रोसीड कर रही है, उसके लिए इस रिएक्शन की Q, विच इज रिएक्शन कोशेंट, रिएक्शन कोशेंट को भी कैलकुलेट करना है. रिएक्शन इज गिवन, एक्सप्रेशन हमने लिखा, दिस इज एक्टिव मास ऑफ बी, एक्टिव मास ऑफ सी बाई एक्टिव मास ऑफ ए, कोफिशियंट इज 2, इसका स्क्वायर कर दिया. इन दिस क्वेश्चन इट इज मेंशन दैट एक्टिव मास ऑफ बी एट दैट इंस्टेंट ऑफ टाइम इज 2. एक्टिव मास ऑफ सी एट दैट इंस्टेंट ऑफ टाइम इज हाफ. Active mass of A at that instant of time is half. तो जब हमने इसको solve किया, ये value आ गई 4. Now we have to compare the Q and Kc. The data, the answer suggests that Q is greater than Kc. And whenever Q is greater than Kc, the reaction proceed in the backward direction, which is the reverse direction. So fourth option is the correct option, because in this option it is mentioned reaction proceed in reverse direction because Q is greater than Kc. So correct answer, it means option 4 is correct. So next question of paper is question number 86. Assertion.
nitrogen and oxygen are the main components in the atmosphere, but these do not react to form oxides of nitrogen. Reason is given. The reaction between nitrogen and oxygen requires high temperature. Four options diye gaye hain. We have to analyze both the statement and then find the correct answer. See the assertion. Nitrogen and oxygen are the main components in the atmosphere. That is true. Atmosphere contains 78% nitrogen, around 21% oxygen and rest 1% is the different gases. तो ये बिल्कुल सही है कि एटमॉस्फेयर में यही दो गैसेस मेनली प्रेजेंट होती हैं। बट दीज डू नॉट रिएक्ट टू फॉर्म ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन, दैट इज ऑल्सो ट्रू। ये दोनों गैसेस प्रेजेंट हैं बट वो नाइट्रोजन के ऑक्साइड में कन्वर्ट नहीं हो रहे हैं। रीजन देखिए, द रिएक्शन बिटवीन नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन रिक्वायर्स हाई टेम्परेचर। नॉर्मल कंडीशन में एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन के बीच में रिएक्शन नहीं होता है बिकॉज दिस रिएक्शन रिक्वायर्स अ टेम्परेचर अराउंड 3000 डिग्री सेल्सियस। जब थंडर स्टॉर्म होता है उस समय टेम्परेचर इतना हो जाएगा और उस टेम्परेचर पर नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन के रिएक्शन से नाइट्रिक ऑक्साइड का फॉर्मेशन होता है। सो सेकेंड स्टेटमेंट विच इज रीजन, दैट इज द करेक्ट रीजन। स्टेटमेंट करेक्ट है और ये इस असर्शन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। सो इफ वी सी द ऑप्शन, फर्स्ट ऑप्शन स्टेट्स दैट द असर्शन इज इनकरेक्ट बट द रीजन इज करेक्ट। ये स्टेटमेंट गलत है, असर्शन इज करेक्ट। सेकेंड इज बोथ द असर्शन एंड रीजन आर इनकरेक्ट, एब्सोल्यूटली इनकरेक्ट ऑप्शन। थर्ड ऑप्शन इज बोथ असर्शन एंड रीजन आर करेक्ट एंड द रीजन इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन फॉर द असर्शन, दैट इज ट्रू। दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। सिंस रिएक्शन को हाई टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट है इसलिए नॉर्मल कंडीशन में अपने आप ये रिएक्शन प्रोसीड नहीं कर पाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन ऑफ पेपर इज क्वेश्चन नंबर 87। विच वन हैज द हाईएस्ट बॉइलिंग पॉइंट, क्रिप्टॉन, ज़ेनॉन, हीलियम एंड नियॉन। इन दिस क्वेश्चन boiling point of noble gases is asked. Noble gases are monoatomic gases. The intermolecular force of attraction is van der Waal forces of attraction. किसी भी गैस का, किसी भी सब्सटेंस का बॉइलिंग पॉइंट डिपेंड करता है उसके इंटरमोलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पर। सो बॉइलिंग पॉइंट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मैग्नीट्यूड ऑफ इंटर मॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन। अब देखिए यहां पर ऑल द फोर ऑप्शंस आर गिवन फ्रॉम द नोबल गैस फैमिली। नोबल गैसेस के लिए जो इंटर मॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है दैट इज वैन डर वाल फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन। वैन डर वाल फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन का मैग्नीट्यूड डिपेंड करता है मॉलिक्यूल या एटम के सरफेस एरिया पर। तो जब हम ग्रुप में अप टू डाउन मूव करते हैं, हीलियम, नियॉन, ऑर्गन, क्रिप्टॉन, ज़ेनॉन, रेडॉन, डाउन द ग्रुप मॉलिक्यूल विच इज मोनोएटॉमिक स्पीसीज, उनका साइज इंक्रीज हो रहा है, उसके लिए सरफेस एरिया इंक्रीज हो रही है। सो मैक्सिमम सरफेस एरिया है ज़ेनॉन के केस में, इट मीन्स मैक्सिमम इंटर मॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एग्जिस्ट करेगा ज़ेनॉन के केस में। और जिस केस में अट्रैक्शन का मैग्नीट्यूड मैक्सिमम है उसके लिए बॉइलिंग पॉइंट भी मैक्सिमम होगी। सो इन दीज फोर ऑप्शन द करेक्ट ऑप्शन इज सेकेंड ऑप्शन। ऑप्शन टू इज करेक्ट।